Hello everyone, my name is Harmansh Jangra and friend today we will discuss regarding precision air conditioning and the overall objective of this session is to familiarize to you with basic elements of PAC unit and its working principles. And in today's lecture we will discuss only regarding the definition and feature of PAC unit, why we are using the PAC unit and the components used in PAC unit refrigeration cycle, and what is the refrigerant pressure in suction and discharge side of the compressor for different refrigerant. So this is the PAC unit. सबसे पहले डिस्कस करते हैं PAC यूनिट क्या होता है। तो फ्रेंड PAC यूनिट एक प्रिसीजन एयर कंडीशनिंग यूनिट होता है जो बेसिकली जो है डेटा सेंटर और हब रूम या कंप्यूटर रूम या फिर ऐसा रूम जहाँ पे ओनली कम्युनिकेशन नेटवर्क डिवाइस और आईटी रिलेटेड डिवाइस कनेक्ट होती है, वहाँ पे कूलिंग प्रोवाइड करने के लिए हम PAC यूनिट को यूज़ करते हैं। क्योंकि जो हमारे कम्युनिकेशन नेटवर्क और आईटी रिलेटेड इक्विपमेंट होते हैं उनको क्या डिफरेंट कूलिंग कंफर्ट लेवल रिक्वायर्ड होता है। तो और जो कूलिंग कंफर्ट लेवल आईटी रिलेटेड इक्विपमेंट को रिक्वायर्ड होता है वो लेवल जो है वो अदर जो हमारी कंफर्ट एसी यूनिट होती है, अदर जो एसी यूनिट होती है वो प्रोवाइड नहीं करवा पाती है। इसलिए हम पीएसी यूनिट को ही डेटा सेंटर या आईटी रिलेटेड इक्विपमेंट रूम में यूज़ करते हैं। तो फ्रेंड अभी जो है जो पीएसी यूनिट होती है उसके कुछ फीचर्स के बारे में डिस्कस करेंगे कि वो कौन से फीचर होते हैं पीएसी यूनिट में जिसकी वजह से हम पीएसी यूनिट को ही डेटा सेंटर या कम्युनिकेशन रूम के लिए प्रेफर करते हैं। तो सबसे पहला फीचर जो है वो है ईयर राउंड ऑपरेशन। तो ईयर राउंड ऑपरेशन क्या है फ्रेंड, जो हमारा कमर्शियल कूलिंग सिस्टम जो होता है वो हमें ओनली क्या होता है या तो समर मंथ में यूज़ करते हैं, उसे ऑपरेट करते हैं, या फिर नॉर्मल वर्किंग हावर में ही हम नॉर्मल जो एसी यूनिट होती हैं उसको हम यूज़ करते हैं। लेकिन जो कम्युनिकेशन साइट होती है जहाँ डेटा सेंटर होता है वो क्या है हमारा 24/7 हावर क्या है हीट जनरेट करता रहता है। तो हमें इसलिए हमें डेटा सेंटर या कम्युनिकेशन रूम के लिए जो है वो ऐसा यूनिट चाहिए जो 24/7 हावर चलने के रिलायबल हो या एनर्जी एफिशिएंट हो। तो पीएसी यूनिट में क्या होता है फ्रेंड, ये इसमें एबिलिटी होती है, कैपेबिलिटी होती है 24/7 हावर रिलायबल एंड एफिशिएंसी वर्क करने की। इसलिए हम इसे ईयर राउंड ऑपरेशन जो होता है पीएसी यूनिट का वो गुड होता है, इसलिए हम पीएसी यूनिट को ही डेटा सेंटर या कम्युनिकेशन रूम के लिए प्रेफर करते हैं। सेकेंड फीचर होता है फ्रेंड वो होता है इलेक्ट्रॉनिक लोड। तो प्रिसीजन एयर कंडीशनिंग यूनिट जो होता है वो डिज़ाइन होता है हमारे जो इक्विपमेंट होते हैं उनको प्रोटेक्शन के लिए, उनको प्रॉपर कूलिंग प्रोवाइड करने के लिए डिज़ाइन होता है, न कि पीपल के कंफर्ट लेवल के लिए। क्यों नॉर्मली जो हमारे एसी यूनिट होते हैं फ्रेंड वो उनको डिज़ाइन किया जाता है जो पीपल होते हैं, जो लोग होते हैं उनको कंफर्ट लेवल प्रोवाइड करने के लिए या उनको जो डिजायर्ड कूलिंग होती है वो प्रोवाइड करने के लिए हम नॉर्मल एसी यूनिट यूज़ करते हैं। लेकिन जो हाई परफॉर्मेंस टेलीकॉम इक्विपमेंट होते हैं वो ज़्यादा हीट जनरेट करते हैं और उन्हें ज़्यादा प्रॉपर कूलिंग चाहिए होती है, जिसके लिए हम प्रिसीजन एयर कंडीशनिंग यूज़ करते हैं, पीएसी यूनिट यूज़ करते हैं। ये जो है फंडामेंटल डिफरेंस होता है स्टैंडर्ड एसी यूनिट और प्रिसीजन एयर कंडीशनिंग में। जो स्टैंडर्ड एसी यूनिट होते हैं वो ओनली पीपल के लिए कंफर्ट होते हैं और पीपल को ही प्रोटेक्ट करते हैं। लेकिन पीएसी यूनिट होती है उसमें क्या होती है एबिलिटी होती है टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों को कंट्रोल करने की, और एज पर जो आईटी इक्विपमेंट होते हैं एज पर उनकी रिक्वायरमेंट पीएसी यूनिट है वो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी है दोनों को मेंटेन करके चलता है। इसलिए हम इस तरह जो इलेक्ट्रॉनिक लोड होता है उसके लिए बेस्ट जो ऑप्शन होता है कूलिंग के लिए वो होता है हमारा प्रिसीजन एयर कंडीशनिंग। एंड थर्ड जो फीचर होता है पीएस यूनिट का वो होता है टेम्परेचर कंट्रोल। फ्रेंड जो डेटा सेंटर होते हैं वहाँ क्या होता है हाई डेंसिटी हीट लोड होता है जो कि ऑर्डिनरी एयर कंडीशनिंग के कैपेसिटी के बायॉन्ड होता है। जो ऑर्डिनरी एसी यूनिट है वो हाई डेंसिटी हीट लोड को कवर नहीं कर पाते हैं, इसलिए क्या है
हम जो है पीएससी यूनिट है वो डेटा सेंटर में यूज़ करते हैं, क्योंकि जो आईटी रिलेटेड इक्विपमेंट होते हैं वो मैसिव क्वांटिटी ऑफ हीट है वो जनरेट करते हैं, जो कि नॉर्मल ऑफिस आवर के 6 to 10 टाइम ज़्यादा होती है। जो नॉर्मल ऑफिस में हीट होती है हमारी, उससे 6 to 10 टाइम ज़्यादा हीट जो है वो डेटा सेंटर में होती है। और उस हीट को कवर करने के लिए क्या है, क्विकली जो है टेम्परेचर में फ्लैक्चुएट करना होता है, मतलब क्विकली उस हीट लोड को हैंडल करने के लिए हमें पीएससी यूनिट की रिक्वायरमेंट होती है। पीएससी यूनिट में ही ये एबिलिटी होती है, पीएससी यूनिट की कैपेबिलिटी होती है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा हीट लोड को क्विकली कंट्रोल कर लेती है। तो फ्रेंड, जो फोर्थ फीचर होता है हमारा पीएस यूनिट का, वो होता है इसकी कैपेबिलिटी जो होती है ह्यूमिडिटी को कंट्रोल करने की। तो फ्रेंड, जो पीएस यूनिट होता है वो टेम्परेचर के साथ साथ ह्यूमिडिटी को भी कंट्रोल करता है, जो कि हमारे कंप्यूटर रूम या डेटा सेंटर या कम्युनिकेशन रूम के लिए बहुत नेसेसरी होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। क्योंकि जो हाई ह्यूमिडिटी होती है वो क्या करती है, वो कंडेंसेशन करती है आईटी इक्विपमेंट के साथ, जिसके कारण उसके जो हार्डवेयर है वो डैमेज हो सकते हैं। और लो ह्यूमिडिटी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी को डिस्टर्ब कर सकती है। तो इसलिए क्या हम जो है पीएससी यूनिट को ही यूज़ करते हैं टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि जो हमारे ऑर्डिनरी एसी यूनिट होते हैं वो ह्यूमिडिटी को कंट्रोल नहीं कर पाते, उनमें ये एबिलिटी नहीं होती कि वो टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी दोनों को एक साथ कंट्रोल करे एज पर रिक्वायरमेंट। नेक्स्ट जो पीएससी का फीचर होता है वो होता है एयर वॉल्यूम। तो फ्रेंड, जो आईटी इक्विपमेंट होते हैं उन्हें क्या है, ग्रेटर एयर वॉल्यूम रिक्वायर होता है, क्योंकि जो ऑर्डिनरी एयर कंडीशनिंग यूनिट जो होती है वो डिज़ाइन होती है 300 से 400 CFM वैल्यू के अकॉर्डिंग, CFM पर टन के कूलिंग प्रोवाइड कर सकती है जो ऑर्डिनरी एसी यूनिट होती है। लेकिन आईटी इक्विपमेंट होते हैं उनको 500 से 600 CFM पर टन की यूनिट के रिक्वायर्ड होती है, कूलिंग कैपेसिटी रिक्वायर्ड होती है, क्योंकि आईटी लोड जो होते हैं वो हाई डेंसिटी हीट लोड प्रोड्यूस करते हैं स्मॉल स्पेस में। इसलिए ये फीचर्स ओनली पीएससी यूनिट में ही होता है। जो पीएससी यूनिट होते हैं उनका जो सीएफएम डिज़ाइन होता है वो 500 से 600 सीएफएम पर टन के अकॉर्डिंग डिज़ाइन होता है। और जो टोटल कूलिंग कैपेसिटी होती है वो हमारी सेंसिबल कूलिंग प्लस लेटेंट कूलिंग दोनों को अगर हम ऐड करेंगे तब हमारे पास टोटल कूलिंग कैपेसिटी आ जाएगी। और अगर सेंसिबल हीट रेशियो निकालना है तो सेंसिबल कूलिंग को अगर हम टोटल कूलिंग से डिवाइड करेंगे तो वो भी हमारे पास आ जाएगा। तो इस प्रकार फ्रेंड, जो हमारा एयर वॉल्यूम है वो भी पीएससी यूनिट जो है हमारा एयर वॉल्यूम को भी मेंटेन करता है एज पर आईटी इक्विपमेंट रिक्वायरमेंट, क्योंकि आईटी इक्विपमेंट को हाई एयर वॉल्यूम कूलिंग यूनिट की रिक्वायरमेंट होती है, जो कि ओनली पीएससी यूनिट ही प्रोवाइड कर सकता है। फ्रेंड, एक पीएससी यूनिट जो होता है वो टेम्परेचर ह्यूमिडिटी के कंट्रोल करने के साथ साथ एयर को भी फिल्टर करता है। मतलब जो दोनों एयर होते हैं हमारे, एक तो रूम प्रेशराइजेशन एयर, दूसरा रीसर्कुलेशन एयर जो होता है, उन दोनों को फिल्टर किया जाता है पीएससी यूनिट के द्वारा। और ये जो फिल्टर होता है वो भी एयर फिल्टर होता है, वो एज पर स्टैंडर्ड के डिज़ाइन होना चाहिए। और ये डिज़ाइन आपको अगर देखना है तो आप पब्लिक सेफ्टी स्टैंडर्ड ऑफ द रिपब्लिक ऑफ इंडिया के पोर्टल में जाकर देख सकते हैं कि इंडिया में जो है एयर फिल्टर की डिज़ाइन जो है वो किस अकॉर्डिंग होता है, उसका स्टैंडर्ड क्या है, डिज़ाइन स्टैंडर्ड क्या है। जो पीएससी यूनिट का एयर डिस्ट्रीब्यूशन मेथड होता है वो भी वेरी गुड होता है और फुली इफ़िशिएंट होता है फ्रेंड। तो पीएससी यूनिट से हम जो एयर डिस्ट्रीब्यूट करते हैं वो दो तरीके से करते हैं, एक तो ओवरहेड डक्ट के थ्रू, दूसरा हमारा प्रोफरेटेड टाइल के थ्रू, जो कि रेज्ड फ्लोर में होती है। तो इससे क्या होता है, हमारा जो एयर है वो डायरेक्टली जो हमारा हीट लोड है उसको इक्विपमेंट लगे होते हैं जो आईटी के, उनकी जो हीट है उसको डायरेक्टली रिमूव करता है, उस पर डायरेक्टली हमारा होता है अंडर फ्लोर सिस्टम। तो फ्रेंड, जो मोस्टली आईटी हार्डवेयर होते हैं वो इसी तरीके से डिज़ाइन होते हैं कि जो वो एयर लेते हैं वो इन फ्रंट साइड होती है वहाँ से एयर उसमें इन होती है, और जो बैक साइड होती है वहाँ से एयर है वो आउट होती है। तो जो अंडर फ्लोर सिस्टम होता है उससे जो पीएस यूनिट है वो अपर साइड से जो क्या करती है, एयर को फ्रेश एयर को सक करती है या रिटर्न एयर को सक करती है, और
लोअर साइड से क्या करती है, ये डिस्ट्रीब्यूट करती है एयर को, कूल एयर को डिस्ट्रीब्यूट करती है थ्रू द। जो पीएससी यूनिट होती है वो अपर साइड से एयर, फ्रेश एयर को या रिटर्न एयर हम कह सकते हैं, उसको सक करती है, और लोअर साइड से कूल्ड एयर फ्रेश फीड करती है, जो कि डायरेक्टली क्या होता है, जो हमारे आईटी इक्विपमेंट लगे होते हैं या आईटी रैक लगे होते हैं, डायरेक्टली उसको फीड करता है, उनको कूलिंग प्रोवाइड करता है और हीट जो है वो रिमूव करता है। और ये जो एयर होती है वो जो राइट फ्लोर होता है या परमिटेड हायर टाइल होती है हमारी, उनके थ्रू जाती है, और ये ऑक्यूपेंट जो होते हैं उनको डिस्टर्ब नहीं करती है। तो इसमें जो हमारी फ्लोर, राइट फ्लोर की जो मिनिमम हाइट होनी चाहिए वो 9 इंच होनी चाहिए फ्रेंड। इसे हम 1 फीट से 1.6 फीट तक वो प्रेफर कर सकते हैं। सेकेंड होता है हमारा ओवरहेड सिस्टम। तो ओवरहेड सिस्टम को हम स्मॉल रूम एप्लीकेशन के लिए रिकमेंड करते हैं, क्योंकि ओवरहेड सिस्टम में क्या होता है, पीएसी यूनिट जो होती है वो अपर साइड प्लेनम या डक्ट के थ्रू ही कूल एयर को डिस्चार्ज करती है, और लोअर साइड से रिटर्न एयर को सक करती है। तो ये वहीं पर ही एप्लीकेबल होता है जहाँ पे हमारी राइट फ्लोर की हाइट 12 इंच से कम होती है। दूसरा, ओवरहेड सिस्टम को हम स्मॉल रूम एरिया के लिए ही रिकमेंड करते हैं, क्योंकि ओवरहेड सिस्टम में क्या होता है, पीएसी यूनिट जो कूल एयर है वो अपर साइड से प्रोवाइड करती है। तो आईटी इक्विपमेंट क्या होते हैं, फ्रंट साइड से एयर लेते हैं और बैक साइड से एयर छोड़ते हैं, हीट छोड़ते हैं। तो इससे क्या होता है कि कहीं कहीं पर क्या होता है, जब एयर पास होती है एनवायरनमेंट में, आईटी रूम में, तो अगर बड़ा रूम है, अगर एयर वहाँ से पास होगी तो वहाँ पे क्या होगा, एयर जो है उसमें हीट हो सकती है। तो कुछ जगह क्या होगी हमारी, कुछ जगह हमारा हीटिंग रहेगा, कुछ जगह हमारा कूलिंग रहेगा, जिससे क्या होगा, हीट स्पॉट या कोल्ड स्पॉट हो सकता है, हॉट स्पॉट या कोल्ड स्पॉट हो सकता है। तो इसलिए हम ओवरहेड सिस्टम को स्मॉल रूम एरिया के लिए रिकमेंड करते हैं। रिडंडेंसी जो होता है फ्रेंड, वो पीएससी यूनिट का सबसे इम्पोर्टेंट फीचर है। तो रिडंडेंसी में क्या होता है, हम एक एक्स्ट्रा एडिशनल इक्विपमेंट ऑपरेट करते हैं जो हमारा रिक्वायरमेंट से एडिशनल होता है। सपोज करो हमें 10 लो हमारा हीट लोड है, तो हम 15 टीआर की 3 पीएससी यूनिट ऑपरेट करेंगे। उसमें से 2 यूनिट क्या है, कंटिन्यू चलती रहेगी, और एक हमारा स्पेयर या बैकअप रहेगा या रिडंडेंट यूनिट रहेगी। सपोज करो अगर एक यूनिट हमारी डाउन हो गई या फेल हो गई, शट डाउन हो गई, ब्रेक डाउन हो गया, कुछ भी हो गया, तो उस केस में हमारी 2 यूनिट कंटिन्यू चलती रहेगी और हमें 100% कूलिंग कैपेसिटी जो रिक्वायर्ड है वो मिलती रहेगी। या फिर हम इसमें क्या कर सकते हैं, अगर हमारी 30 टीआर का हीट लोड है तो हम 20-20-10 के 2 पीएस यूनिट इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं। इससे क्या होगा, सपोज करो अगर हमारी एक यूनिट शट डाउन या ब्रेक डाउन हो गई तो दूसरी यूनिट हमारी कंटिन्यू बनी रहेगी। तो इसमें हमने क्या किया था, 10 टीआर जो है वो ओवरलोड ही लिया था। इससे क्या होगा, क्योंकि सभी जितने भी हमारे आईटी रूम होते हैं, आईटी इक्विपमेंट होते हैं, वो 100% ऑक्यूपाइड नहीं होते हैं, उसमें कुछ डिफरेंस होता है। तो यहाँ पे हम 2 20-20 टीआर के भी कंसीडर कर सकते हैं। तो रिडंडेंसी जो होता है हमारा, वो 100% कूलिंग कैपेसिटी प्रोवाइड करता है इवन आफ्टर ए यूनिट शट डाउन और फेल। तो ये सबसे बढ़िया फीचर होता है पीएससी यूनिट का।